अगर आपको भी आरसीएम बिजनेस के किसी प्रोडक्ट से कोई फ़ायदा हुआ है, किसी की कोई बीमारी ठीक हुई है, तो हमें कॉल करके बता सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है 7610796972। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को शुरू करते हैं। च्यवनप्राश जो आया है ना अपने पास। हाँ, संजीवनी प्राश। जी हाँ हाँ। तो हम मेरा जब मौसम जो चेंजिंग हुआ हम्म तो हर हर घर में हम्म हर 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 बच्चे को और हर बूढ़े को यही बीमारी, खांसी, सर्दी, जुकाम, बुखार भी। हम्म तो हम क्या किए हैं, पर साल भी जो है अगले मतलब 2019 में भी हम्म हम लेके आए थे, मतलब एक च्यवनप्राश लिया ला करके सब बच्चे को खिलाया। तो इस बार हमने खिलाने के बाद सब सारे बच्चे चलो खांसी सर्दी सब खत्म हो गया। फिर इस बार फिर हमने एक लेके आए, तो इनको भी जो मतलब जो खिलाए हमने, एक चम्मच सब बच्चा को खिलाया। खिलाने के बाद आज का भी डेट में खांसी सर्दी इतना नहीं है। अच्छा। च्यवनप्राश का है इतना भी हमको मिल चुका है सारा चीज। और हम कैसे खिला रहे थे, और अभी भी हम जो उसको जो हम बेचते हैं आदमी को जो देते हैं, रात को खाना खाने के बाद एक चम्मच चाय पीने वाला जो छोटा वाला जो चम्मच होते हैं, एक चम्मच खा लेगा वो, और रात को वो खाने के बाद उसको पानी नहीं पीना पड़ेगा। अच्छा, खाने का विधि ये है कि रात का जब डिनर ले लिए, रात का खाना खाने के बाद उसको खाना है, और खाना खाने के बाद पानी नहीं पीना है उसको, मतलब खाना खाने के बाद जब पानी वानी पी लिए, और उसके बाद जब खाना खाने के बाद पानी वानी पी लिए, फिर आधे घंटे बाद च्यवनप्राश, ये जो संजीवनी प्राश है आरसीएम बिजनेस का, वो खा के और फिर उसके बाद पानी नहीं पीना है, राइट? नहीं, बिल्कुल नहीं। अच्छा अच्छा, ठीक है। तो इस तरह से पानी नहीं पिएगा। जैसे वो पानी जैसे सोने लग जाएगा, एक चम्मच खा लेगा अपना, वो सो जाएगा, पानी नहीं पिएगा। उनका खांसी कितना भी खांसी रहे, वो पूरा खांसी उसका खत्म भी हो जाएगा, उसके अंदर में ताकत भी आता है, और सर्दी भी खत्म होता है, बुखार भी खत्म होता है। ये 100% हमने यूज भी किए, हमने यूज करके ही आपको पूरा बता रहे हैं। अच्छा, तो इस तरह से आदमी को भी फायदा होता है। इस तरह से आपने भी देखा होगा कि घर पे जब सर्दी खांसी है तो इस तरह से इस्तेमाल करने से कंट्रोल हुआ आपकी सर्दी खांसी बुखार वगैरह? जी, सारा खत्म। सर, बुखार में भी काम आता है क्या? हाँ बिल्कुल, बुखार में भी काम आता है। अच्छा, यानी सर्दी खांसी बुखार ये जो है, जब मौसम चेंज हो तो अगर इनसे बचना है तो मौसम चेंज होते समय रात को डिनर लेने के बाद, पानी वानी पीने के बाद, लास्ट में सोते समय इसको एक चम्मच खा लेना है, और फिर जो मौसमी बीमारी है उससे बचा जा सकता है। बचा जा सकता है जी। और जिसको हुआ है वो कंट्रोल भी हो सकता है सर? हाँ, कंट्रोल हो जाएगा, बिल्कुल खत्म हो जाएगा सर। जिनको हो भी गया है ना खांसी, काफी वो खांस रहा है, वो भी मतलब कंट्रोल तो क्या बिल्कुल खत्म हो जाएगा। तो क्या ये बच्चों को भी खिलाया जा सकता है जो 6-7 साल के बच्चे हैं? जो 1 साल का बच्चा है ना, जो 6 महीना का बच्चा है, उसको आधी चम्मच से कम देना पड़ेगा। उसको आधी चम्मच से कम। और सर, 1 चम्मच किनको दे सकते हैं, कितने साल से ऊपर को? जैसे 3 साल से ऊपर जो है जी 1 चम्मच दे सकते हैं। अच्छा, 3 साल से ऊपर जो भी हैं सभी 1 चम्मच ले सकते हैं रात को सोते समय? हाँ। चलिए, बहुत बढ़िया सर। जो जैसे हम लोगों का उम्र हो गया 30 साल, 4 साल, 30 साल, 40 साल का उम्र हो गया जिसका, वो 2 चम्मच भी ले सकता है, 1 चम्मच भी ले सकता है। अच्छा, बढ़िया, क्या बात है, बहुत अच्छी जानकारी। तो ये संजीवनी प्राश गजब का प्रोडक्ट है, इसका आप बता रहे हैं कि आप उसी को जानकारी दे रहे हैं जो आपने खुद ने इस्तेमाल किया है, जो खुद ने देखा है कि इस तरह से फायदा आ रहा है। जी, हमने जैसे पहले इस्तेमाल किया, इस्तेमाल करने के बाद फिर हमने बेचने के बाद हम उस डिस्ट्रीब्यूटर को हम पूछ रहे, भाई आपको कैसा लगा? बोले ये सारा चीज हमसे पूरा खत्म हो चुका है, हम बाहर का कितना भी दवाई खाया, सिरप खाया, क्लियर नहीं हो रहे थे, हम इसको खाने के बाद मतलब हम क्लियर हो गए। अच्छा, ठीक है।